हेलो एवरीवन, वेलकम बैक अगेन। अभी हमने कॉपीराइट फ्री इमेजेस एंड वीडियोस कैसे और कहां से डाउनलोड करते हैं इनके बारे में इंफॉर्मेशन ली है। अब हम कॉपीराइट फ्री साउंड कहां से डाउनलोड करके लेंगे इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेंगे। साउंड अपने वीडियो में या प्रेजेंटेशन में एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है, चाहे वो साउंड इफ़ेक्ट्स हो या बैकग्राउंड म्यूज़िक हो या कोई सॉन्ग हो। अगर वो कॉपीराइट फ्री है तो हम उस ऑडियो क्लिप के ज़रिए अपना वीडियो या प्रेजेंटेशन इफ़ेक्टिव बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आपको कॉपीराइट फ्री साउंड कहाँ से और कैसे डाउनलोड करना है ये बताऊंगी, लेकिन वो यूज़ करना एक स्किल होता है। और बीइंग टीचर या रिसर्चर, आप जो भी कुछ एक्टिविटीज़ करने वाले हैं उसमें कैसे साउंड यूज़ करना है ये आपके ऊपर डिपेंड रहता है। इन केस आप योगा का वीडियो बना रहे हो और आपने हिप हॉप म्यूज़िक ऐड किया है तो वो इफ़ेक्टिव नहीं होगा। तो आपको इफ़ेक्टिव बनाने के लिए वो स्किल चाहिए और आई होप कि आप में वो स्किल होगा। तो फिलहाल हम देखते हैं कि कॉपीराइट फ्री साउंड है वो कहाँ से और कैसे डाउनलोड करके लेना है। तो शुरुआत में हम एक ऐसे फोरम के बारे में इंफॉर्मेशन लेंगे जहां से हम कॉपीराइट फ्री साउंड डाउनलोड कर सकते हैं, और वो है यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। उसके लिए हमें गूगल क्रोम में जाना है और यहाँ पर सर्च करना है यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। देखिए यहाँ पर सर्च में हमें आ गया है यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। सिंपली उस पर क्लिक करना है तो अपने सामने एक ऐसे विंडो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 हेड्स आर देयर, फ्री म्यूजिक एंड साउंड इफ़ेक्ट्स। तो यहाँ पर म्यूज़िक मिलेगा और यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट्स मिलेंगे। तो हम पहले फ्री म्यूज़िक के बारे में इंफॉर्मेशन लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास में फ्री म्यूज़िक डाउनलोड करने के लिए कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं। जैसे यहाँ पर ट्रैक्स दिखाई देंगे, यहाँ पर प्ले बटन है। इन केस हम क्लिक करते हैं तो वो साउंड प्ले हो जाएगा। देखिए तो ऐसे वो साउंड हमें प्ले करके देखना है। अगेन यहाँ पे जॉनरा है जिस पर क्लिक करते ही हमें शैली यानी कौन से शैली का म्यूज़िक हमें चाहिए, दैट इज़ जॉनरा। तो हमें पॉप चाहिए, हिप हॉप चाहिए, तो हम उस हिसाब से ले सकते हैं। फ़िलहाल हम ऑल जॉनरास पे ही रहने देंगे। अगेन यहाँ पर मूड्स है। मूड्स यानी हमें हैप्पी चाहिए, फंकी चाहिए, एंग्री चाहिए, वो कोई भी मूड हम यहाँ पर से चूज़ कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, ऑल मूड्स पर ही रखने देते हैं। अपने अकॉर्डिंगली हमें जो भी मूड चाहिए वो हम सिलेक्ट कर सकते हैं। इंस्ट्रूमेंट आपको इलेक्ट्रिक गिटार वाला चाहिए, ड्रम्स वाला चाहिए, तो आप उस हिसाब से कर सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पर इलेक्ट्रिक गिटार वाला चूज़ करती हूँ। यहाँ पर मैं मूड भी चूज़ करती हूँ, हैप्पी मूड वाला चाहिए, और जॉनरा में यहाँ पर पॉप सिलेक्ट करूँगी। अगेन यहाँ पर ड्यूरेशन यानी कितने टाइम का आपको साउंड क्लिप चाहिए। तो यहाँ पर 30 सेकेंड से लेकर 5 मिनट तक यहाँ पर है, उससे भी ज़्यादा हम सर्च कर सकते हो। तो मैं ऑल ड्यूरेशन का रखूँगी। देखिए यहाँ पर ड्यूरेशन फ्लैश हो रहा है। अब यहाँ पर जो है वो एट्रीब्यूशन, ये एक आपको पॉइंट मिलेगा। तो यहाँ पर एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड, एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड एंड ऑल लाइसेंस, ऐसे 3 पॉइंट्स मिलेंगे। उसमें से अगर एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड इस पर क्लिक करेंगे तो आपको जो भी साउंड यहाँ पर मिलने वाला है वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। देखिए उस पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक लिंक ओपन हो जाता है, यू आर फ्री टू यूज़ दिस सॉन्ग इन एनी ऑफ योर वीडियोज़। मतलब ये सॉन्ग हम फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ कर सकते हैं, इसके लिए कोई पे करने की ज़रूरत नहीं है और एट्रीब्यूशन देने की भी ज़रूरत नहीं है, मतलब क्रेडिट भी देने की ज़रूरत नहीं है कि ये कहाँ से हमने कॉपी करके लिया हुआ है। तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट और फ्रीली हम यूज़ कर सकते हैं। कोई भी यहाँ पर कॉपीराइट प्रिजर्व नहीं किया गया है या एट्रीब्यूशन देने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो यहाँ पर हमने कैटेगरी जो थी वो यहाँ पर दिखाई दे रही है। इन केस मुझे यहाँ पर एक पर्टिकुलर टाइप का सर्च करना है तो मैं यहाँ पर सर्च करूँगी। जैसे नेचर के लिए चाहिए मुझे, या कोई म्यूज़ियम को विज़िट कर रहे तो तब मुझे वो म्यूज़िक बजाना है, तो उस हिसाब से क्या होगा, फिर जो हमने कैटेगरी सिलेक्ट की है कि पॉप म्यूज़िक चाहिए, हैप्पी फीलिंग वाला चाहिए और इलेक्ट्रिक गिटार वाला चाहिए, तो उस हिसाब से वो म्यूज़िक सर्च हो जाएगा। और हमें सिंपली यहाँ पर डाउनलोड ये ऑप्शन है, जैसे हम इस पर डाउनलोड पर क्लिक करते हैं अपना साउंड यहाँ पर डाउनलोड हो जाता है अपने पीसी में। सिमिलरली आप मोबाइल में भी ये सब एक्सेस कर सकते हो। तो ये यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है, लेट इट बी डाउनलोड।
यहाँ पर वो 7 MB का साउंड है यहाँ पर ये। तो अकॉर्डिंगली अपने हिसाब से हमें बस ये मेंशन करना है कि कौन सा साउंड चाहिए और हम वो डाउनलोड करके ले सकते हैं। देखिए अब साउंड डाउनलोड हो चुका है, हम उस पर क्लिक करते ही अभी जो साउंड डाउनलोड किया है वही आया है, बट ये जो इमेज है जो प्रीवियसली गाना प्ले किया था उसका इमेज यहाँ पर शो ऑन हो रहा है। तो वो गाने से रिलेटेड नहीं है, ये साउंड से रिलेटेड नहीं है, पॉप इन गोल्ड वाला ही सॉन्ग हमने चूज़ किया था। तो इस तरीके से हमने क्या किया, ये साउंड यहाँ पर से डाउनलोड किया है और यहाँ पे अट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड ऐसे मेंशन किया हुआ है। अब यहाँ पे हम अट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड, अगर ये टाइप के हम सॉन्ग्स कुछ चूज़ करते, साउंड्स कुछ चूज़ करते हैं, तो सिंपली जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि आपको अट्रीब्यूशन किस टाइप से देना है, यानी क्रेडिट किस टाइप से देना है, ये यहाँ पर मेंशन किया रहता है। आप यहाँ पर यूट्यूब में वीडियो अगर आप अपलोड करने वाले हो तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये सब चीज़ें मेंशन करनी है कि आपने ये साउंड कहाँ से लिया है, उसका लिंक एंड सोर्स आपको वहाँ पर प्रोवाइड करना है। तो ये हो गया अट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड जिसमें है। सिमिलरली हम यहाँ पर से डाउनलोड ऑप्शन पर क्लिक करते ही वो अपने पास में डाउनलोड हो जाएगा, हम वो यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हमें क्या करना है, अट्रीब्यूशन देना है, क्रेडिट देना है और इन सभी चीज़ों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमें मेंशन करना है, ऐसे यहाँ पर कहा गया है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक सिंबल दिखाई दे रहा है जिससे एक सर्कल बना हुआ है और उसमें एक पर्सन का इमेज दिखाई दे रहा है। तो इसका मीनिंग है ए क्रिएटिव कॉमन अट्रीब्यूशन, मतलब इस पर्सन को हमें अट्रीब्यूशन देना है। इन केस जस्ट ओनली सर्कल है और उसके अंदर सी लिखा रहेगा और वो कौन से भी प्रोडक्ट पर अगर रहेगा तो इट मीन्स कि उसका कॉपीराइट प्रिजर्व किया गया है, यानी ओनर की परमिशन के बगैर आप उसे यूज़ नहीं कर सकते। तो वो कॉपीराइट का सिंबल रहता है। और यहाँ पर अट्रीब्यूशन यानी आप यूज़ तो कर सकते हो लेकिन आपको क्रेडिट देना पड़ेगा, इसके लिए ये सिंबल रहता है। तो हमें कोई भी साउंड, इमेज या वीडियो जब हम इंस्टॉल करके लेते हैं, डाउनलोड करके लेते हैं, तब ये इमेज अगर रहेगा उस पर तो आपको ध्यान रखना है कि हमें अट्रीब्यूशन देना ही पड़ेगा, अदरवाइज आप लीगल कॉन्सिक्वेंसेस में फंस सकते हो। तो ये था अट्रीब्यूटेड, जिसको अट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड है, वैसे साउंड के बारे में हमने इंफॉर्मेशन लिया। अब हम देखते हैं कि YouTube लाइब्रेरी में, ऑडियो लाइब्रेरी में साउंड इफ़ेक्ट्स भी कुछ दिए गए हैं। जैसे म्यूज़िक का हम, फ्री म्यूज़िक का हम क्या कर सकते हैं यूज़, बैकग्राउंड म्यूज़िक प्ले करने के लिए वो ले सकते हैं। अब यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट्स है, साउंड इफ़ेक्ट्स है यानी इन केस अपना विंडो ओपन हो जाता है तो साउंड आएगा, या फिर आपने बहुत बार सुना होगा कि हिट द बेल आइकॉन, तो बेल आइकॉन पर जैसे कर्सर जाता है और तब वहाँ पर एक साउंड होता है बेल का, तो ये क्या है, एक साउंड इफ़ेक्ट होता है। तो जिसके ज़रिए हम अपना प्रोजेक्ट या अपना वीडियो है वो इफ़ेक्टिव बना सकते हैं। जब कोई क्लिप चेंज होती है तब हम साउंड इफ़ेक्ट इंसर्ट कर सकते हैं। तो साउंड इफ़ेक्ट भी हमें यहाँ पर सर्च करना है और उस हिसाब से हमें मिलेगा। इधर कैटेगरीज उसकी दी गई है कि किस टाइप का साउंड हमें चाहिए। तो हम ऑल कैटेगरीज सिला रखने वाले हैं, वाटर रखेंगे, स्पोर्ट्स रखेंगे, तो उस हिसाब से वो साउंड सिलेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर हमने ड्यूरेशन भी उसका दिखाई दे रहा है कि कितना ड्यूरेशन का है। आप प्ले बटन पर क्लिक करोगे तो आपको वो साउंड इफ़ेक्ट भी सुनाई देगा। देखिए यहाँ पर आप कोई भी आइटम अगर सर्च करते हो तो उस रिलेटेड आपको साउंड मिल जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम बेल साउंड चाहते हैं तो बेल पर सर्च करते ही बेल के रिलेटेड जो भी साउंड है वो सब यहाँ पर आ जाएंगे। जैसे फॉर एन एग्ज़ाम्पल तो ये सभी जो बेल के साउंड इफ़ेक्ट्स है वो यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। तो उसमें से बस हमें डाउनलोड करना है और अपने पास में ये साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड हो जाएगा। तो ये था YouTube ऑडियो गैलरी और इसके ऊपर अपने फ्री म्यूज़िक एंड साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करके ले सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। कहीं जगह पर अट्रीब्यूशन देना रिक्वायर्ड है तो
वैसे वाले साउंड एंड म्यूज़िक भी आपको यहाँ पर मिलेंगे, तो उनको अट्रीब्यूशन देते हुए आप ये यूज़ कर सकते हैं। अगेन हमारे सामने और भी कुछ ऐसे वेबसाइट्स हैं जिसके साथ में हम फ्री ऑफ कॉस्ट म्यूज़िक इंस्टॉल करके ले सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। कहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट है और टोटल उसका हम यूज़ कर सकते हैं, कहाँ पर अट्रीब्यूशन देना ज़रूरी है, तो वैसे वेबसाइट के बारे में भी हम इंफॉर्मेशन लेंगे। उसमें से पहली वेबसाइट है दैट इज़ ऑडियोनॉटिक्स। ये सिंपली आप यहाँ पर audionautics.com ऐसे टाइप करेंगे तो आपको ये मिल जाएगी। मैं इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी, तो वहाँ से भी आप ये एक्सेस कर पाओगे। तो audionautics.com एक ऐसी वेबसाइट है जहाँ पर पहले ही हमें बताया जाता है कि आप जो भी ये साउंड यहाँ पर क्रिएट किए गए हैं वो क्रिएट किए हैं जॉन शाओ ने, और ये म्यूज़िक आप रॉयल्टी फ्री है, आप यूज़ कर सकते हो, कम्प्लीटली फ्री होगा ये, और आप डाउनलोड करके यूज़ भी कर सकते हैं इवन फॉर कमर्शियल पर्पज़ आल्सो। बट यहाँ पर एक क्राइटेरिया दिया गया है कि आपको क्रेडिट देना होगा, यानी एट्रीब्यूशन देना होगा। इन केस आपने यूट्यूब का वीडियो बनाया है जिसमें आपने इस वेबसाइट से डाउनलोड किया हुआ आपने साउंड अगर यूज़ किया है, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस साउंड का लिंक प्रोवाइड करना पड़ेगा, या फिर इसे क्रेडिट यानी एट्रीब्यूशन देने के लिए साउंड फ्रॉम audionautics.com ऐसे मेंशन करने से भी उनको क्रेडिट मिल जाएगा। तो फिर आप क्रेडिट देते हुए इस वेबसाइट पर से साउंड आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो, और कमर्शियल पर्पज़ के लिए भी आप कर सकते हो, यानी उससे आप पैसे भी कमा सकते हो उस साउंड का यूज़ करते हुए। तो यहाँ पर जैसे हमने यूट्यूब ऑडियो गैलरी में देखा था इन्फॉर्मेशन कि यहाँ पर कौन सा जॉनरा है या मूड कौन सा है, टेम्पो कौन सा है, तो वो सब हमें यहाँ पर भी मिल जाता है। देखिए मूड यहाँ पे है, हम अगर इनके सर्च करना चाहते हैं कूल और हैप्पी मूड का साउंड, और फिर यहाँ पर जॉनरा भी सिलेक्ट करेंगे हम कौन से टाइप का चाहिए, तो रॉक टाइप का चाहिए, तो टेम्पो मीडियम रखना है मुझे। तो ऐसे आप आपके अकॉर्डिंगली इसको कस्टमाइज़ करिए और कोई भी म्यूज़िक का आप टाइटल डालते हुए फाइंड कीजिए। जब आप सर्च करोगे तो आपको इस तरीके से एक साउंड आपको मिल जाएगा। तो वहाँ पर क्या करना है, सिंपली आपको सुनने के लिए ये बटन पर क्लिक करना है। जैसे इस पर मैं क्लिक करने के बाद में आप चेक कर सकते हो कि इसमें क्या म्यूज़िक है। तो ये म्यूज़िक इसमें है। इनकेस आपको अच्छा लग रहा है तो आपने क्या करना है, डाउनलोड MP3 इस पर क्लिक करना है। डाउनलोड पर क्लिक करते टाइम उसका एक पेज है वो ओपन हो जाता है जहाँ पर आप प्ले कर सकते हो, और यहाँ पर 3 डॉट्स दिए गए हैं उस पर क्लिक करते हुए आपने डाउनलोड पर क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पर अपना म्यूज़िक डाउनलोड होना शुरू हो गया है। तो ये 6.5 MB का म्यूज़िक है। जैसे डाउनलोड कंप्लीट होगा हम ये अपने कंप्यूटर में अपने डिवाइस में सेव हो जाएगा। तो इस पर क्लिक करूँगी मैं, तो ये अपने कंप्यूटर में जो साउंड डाउनलोड हुआ है वो ये प्ले हो रहा है। ये इसका इमेज नहीं है, जो प्रीवियसली सॉन्ग प्ले किए गए थे उसका इमेज है, सो ये इग्नोर कीजिए। यहाँ पर टाइटल देखिए, जो हमने डाउनलोड करके लिया था वही यहाँ पर आ गया है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर से डाउनलोड करके ले सकते हैं, और ऐसे कोई भी म्यूज़िक आप सर्च कीजिए और आप डाउनलोड करके लीजिए, और बस इनको क्रेडिट देना है और फिर आप यूज़ कर सकते हो। तो ये था audionautics.com के बारे में। यहाँ पर वेबसाइट है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड करूँगी। अगेन दूसरा रॉयल्टी फ्री म्यूज़िक है जो है bandsound.com। तो यहाँ पर भी हमें कोई साउंड ऐसे मिलेंगे जहाँ पर हमें क्रेडिट देना ज़रूरी होता है। तो जो bandsound.com ये एक वेबसाइट है जहाँ पर हमें रॉयल्टी फ्री म्यूज़िक मिलेगा। इन केस आप परचेस करना चाहते हो तो वो भी ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं। देखिए यहाँ पर कैटेगरीज़ है उसके ऑल, यहाँ पर अलग अलग कैटेगरीज दिए गए हैं। अगेन पेजेस भी दिए गए हैं जिनके ऊपर ये साउंड आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर सिंपली नेक्स्ट करते हुए आप यहाँ से भी नेक्स्ट पेजेस पे जा सकते हो। यहाँ पर पॉपुलर और न्यूएस्ट यानी नए अपडेटेड साउंड जो है यहाँ पर वो भी आपको मिल जाएंगे। तो इन केस आपको कुछ स्पेसिफिक सर्च करना है तो यहाँ पर सर्च बार भी दिया हुआ है। आप इस वेबसाइट पर अपना अकाउंट बनाते हुए साइन इन भी कर सकते हो, जिससे आपके पास में आपने जो भी साउंड यहाँ से लिए है उसका हिस्ट्री भी रह जाएगा। आप बिना साइन इन किए वगैरह भी आप यहाँ से साउंड डाउनलोड करके ले सकते हो। फॉर एन एग्ज़ाम्पल इफ़ मुझे चाहिए कि ये मुझे हैप्पी रॉक वाला म्यूज़िक चाहिए तो मैं उसके ऊपर क्लिक करूँगी। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगी आपको यहाँ पर ट्रैक दिखाई देगा, प्ले बटन भी आपको दिखाई दे रहा है। तो प्ले करते हुए सुनते हैं हम।
तो ये साउंड अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप ये डाउनलोड करके ले सकते हैं। यहाँ पर हमने जो लाइसेंस विद एट्रीब्यूशन है, यहाँ पर हमने पहले इसकी इंफॉर्मेशन पढ़नी है कि ये साउंड जो है हम यूज़ कर सकते हैं। दैट यू आर फ्री टू यूज़ दिस म्यूज़िक इन योर मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट, ऑनलाइन वीडियोज़, यूट्यूब, वेबसाइट, एनिमेशन एट्सेट्रा एज लॉन्ग एज यू क्रेडिट bandsound.com। फॉर एग्जाम्पल म्यूज़िक www.bandsound.com और रॉयल्टी फ्री म्यूज़िक फ्रॉम bandsound। यानी आपको यहाँ पर से जो म्यूज़िक लेते हैं वो यूज़ करने के लिए अथॉरिटी दी जाती है, लेकिन आपने क्या करना है, पहले इनको क्रेडिट देना है, अट्रीब्यूशन देना है, फिर ही आप इसका फ्री ऑफ कॉस्ट में यूज़ कर सकते हो। इन केस आपको अट्रीब्यूशन नहीं देना है तो आपको साउंड परचेस करने के लिए भी यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, दैट इज़ प्रो लाइसेंस। तो हम क्या कर सकते हैं, उनको पे करते हुए भी यहाँ से हम साउंड वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ़िलहाल मैं अट्रीब्यूशन देते हुए इनका अगर साउंड यूज़ करना चाहती हूँ तो मैं डाउनलोड पर क्लिक करूँगी। कि 5 सेकंड का वीडियो है, ऑडियो है, ये डाउनलोड हो गया है, देखिए। तो ये हमने अपने कंप्यूटर पर से ओपन किया, प्ले करके दिखाया मैंने आपको। यहाँ से भी आप वो साउंड डाउनलोड कीजिए और अट्रीब्यूशन देते हुए इसका इस्तेमाल कीजिए। तो bandsound भी एक अच्छा फोरम है। अगेन एक और वेबसाइट है दैट इज़ Storyblocks, और इसे audioblocks.com पर जाएंगे, यानी इसी Storyblocks का एक ये ऑडियो का जो फीचर्स दिए गए हैं वो audioblocks.com में दिया गया है, जिसमें से हम रॉयल्टी फ्री म्यूज़िक जो है वो डाउनलोड करके ले सकते हैं। लेकिन इसका ये क्लॉज है कि हमें इस पर सब्सक्रिप्शन लेना होता है और सब्सक्रिप्शन के चार्जेस नॉमिनल होते हैं, और फिर हम इसमें लॉगिन कर सकते हैं, और फिर जो भी साउंड हम यहाँ से यूज़ करेंगे वो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा और उसका एक्सेस हम कर सकते हैं, कमर्शियल पर्पज़ के लिए भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छे साउंड मिलते हैं। इन केस आपको कहीं और नहीं मिल रहा है तो ये फोरम एक अच्छा है कि जहाँ से आपको हर टाइप का साउंड मिलेगा। अगेन यहाँ पर देखिए मीडिया टाइप दिया हुआ है, मूड्स दिया हुआ है, जॉनरा दिया हुआ है, इंस्ट्रूमेंट, टेम्पो, यहाँ पर भी सब वो कैटेगरीज इशू किए गए हैं। और आपको यहाँ पर सर्च भी दिखाई देगा कि आप इसको सर्च भी कर सकते हैं, और मोस्ट रिलेवेंट में आपको दिखाई देंगे, पॉपुलर जो भी है वो उसमें से भी आप कर सकते हैं। सर्च के लिए आपको यहाँ पर एक सर्च बार दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे साउंड हैं, और आप प्ले करके देखिए। इन केस आपको अच्छा लग रहा है तो अपने यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है, तो यहाँ पर क्लिक करते हुए आप डाउनलोड का ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। तो आपके सामने एक से विंडो ओपन हो जाएगा, जहाँ पर हमने कौन सा टाइप का चाहिए, जैसे वेब फाइल है या MP3 है, ये हम चूज़ कर सकते हैं। कितने MB का है वो वहाँ पर दिखाई देगा, और डाउनलोड आप करके ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर डाउनलोड के लिए आपको रिक्वायरमेंट है सब्सक्रिप्शन लेना। इन केस आप साइन अप टू डाउनलोड भी करते हो तो आपको पहले सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, साइन अप करना पड़ेगा, और फिर ही आप ये साउंड डाउनलोड करके ले सकते हो। तो इस तरीके से ये था audioblocks.com। अगेन एक और वेबसाइट है जहाँ पर हम audiojungle.net, एक ऐसा वेबसाइट है, यहाँ पर भी काफ़ी आपको साउंड मिल जाएंगे। जो भी हमें सब्सक्रिप्शन लेना है, ट्रैक के लिए पे करना होता है यहाँ पे, और फिर ही आप ले सकते हो। तो आपको सब्सक्रिप्शन लेने के बाद में ये दो वेबसाइट जो है दैट इज़ audiojungle.net एंड audioblocks.com, तो यहाँ पर आपको सब्सक्रिप्शन के लिए पे करना पड़ेगा, यहाँ पर पैसे जाएंगे। लेकिन यहाँ पर जो bandsound है और ऑडियोनॉटिक्स है, यहाँ पर आप क्रेडिट देते हुए उनका साउंड यूज़ कर सकते हैं। इन केस क्रेडिट नहीं देना है तो bandsound में आप पे भी कर सकते हो। तो ये थे काफ़ी सारे वेबसाइट जिनके ऊपर से आप फ्री साउंड, रॉयल्टी फ्री साउंड और कॉपीराइट फ्री साउंड डाउनलोड करके ले सकते हो। कोई फ्री ऑफ कॉस्ट है और फ्रीली एक्सेस कर पाओगे, कहाँ पे सब्सक्रिप्शन के चार्जेस है, लेकिन साउंड फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा आपको। अगेन आपको अट्रीब्यूशन देने की कहीं पे ज़रूरत पड़ेगी, कहीं पे नहीं पड़ेगी। तो टर्म्स एंड कंडीशंस प्रॉपरली अगर आप देखते हैं और फिर आप साउंड वहाँ से लेकर आप अपने प्रोजेक्ट में, वीडियो में ऐड ऑन करते हो तो आपको कोई लीगल कॉन्सिक्वेंसेस में नहीं फंसा सकता है। तो आप इन्हीं वेबसाइट के ज़रिए आप अपना चॉइस का साउंड लीजिए और अपने प्रोजेक्ट में ऐड कीजिए। ये वेबसाइट या फोरम छोड़ते हुए भी और भी काफ़ी फोरम है, जैसे कि फेसबुक साउंड गैलरी, तो वहाँ से भी आप क्या कर सकते हैं, डाउनलोड करके ले सकते हैं। जैसे ऑडियो लाइब्रेरी है यूट्यूब की, वैसे फेसबुक का साउंड भी वहाँ पर से फेसबुक साउंड से मिल जाएगा। तो वहाँ पर भी आप फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस कर पाओगे। टर्म्स एंड कंडीशन प्रॉपरली फॉलो कीजिए।
अगेन आपको कोई और भी वेबसाइट के नाम पता होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, जिसका सबको यूज़ होगा और सभी अपने अपने जो प्रोजेक्ट है, वीडियो है, उसमें उनका यूज़ कर सकते हैं। आई होप कि आपको अब साउंड कैसे डाउनलोड करके लेना है इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल गई है। अब हम इंफॉर्मेशन लेते हैं कि जो आपको असाइनमेंट करना है उसमें आपको जो डाउनलोडेड साउंड है उसको आपको कॉपी करना है आपके गूगल ड्राइव में, और फिर जो गूगल ड्राइव का जो लिंक है वो आपको शेयर करना है, फिलअप करना है गूगल फॉर्म जो प्रोवाइड किया जाएगा। तो इसके लिए क्या करना है इसके बारे में अब हम इंफॉर्मेशन लेते हैं। इन केस मैं अपना गूगल ड्राइव ओपन करूँगी, तो देखिए मैं क्या करूँगी, गूगल ड्राइव में जाऊँगी। देखिए अभी हम क्या करेंगे, अपना जो भी हमने साउंड, इमेज या वीडियो डाउनलोड किया है वो अपने कंप्यूटर में यहाँ पर जो डाउनलोड्स ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि ये हमने डाउनलोड करके लिए हुए साउंड, वीडियो एंड इमेजेस है जो आप देख रहे हैं। तो अब हमें क्या करना है, ये इंसर्ट करना है अपने गूगल ड्राइव में और फिर उसका लिंक हमें जनरेट करना है। तो हम क्या करेंगे, सिंपली माई ड्राइव में जाएंगे और यहाँ पर न्यू फोल्डर बनाएंगे। तो न्यू फोल्डर ऐसे बनाते हैं, सिंपली इन केस आप राइट बटन भी क्लिक करते हो, न्यू फोल्डर बनाएंगे और यहाँ पर हम टाइप करेंगे कॉपीराइट फ्री। तो देखिए आप अपने अकॉर्डिंगली उसको नाम दीजिए और मैं यहाँ पर फोल्डर क्रिएट कर दूँगी। फिर इस पर डबल क्लिक करना है मुझे और यहाँ पर मुझे अब जो भी फाइल मैंने डाउनलोड करके ली है वो यहाँ पे अब अपलोड करनी है मेरे गूगल ड्राइव में। तो देखिए मैं यहाँ पर क्या करूँगी, सिंपली ये जो साउंड है, ये जो जितने भी साउंड है मैं सिलेक्ट करूँगी और फिर मैं वीडियो भी हमने लिए थे, ट्रीज़ के फ़ोटोज़ भी लिए थे, तो इतने सारे फ़ोटोज़ और साउंड मैंने चूज़ किए हैं, राइट। तो इनको मल्टी चूज़ करने के लिए आपको पता ही है, सिंपली अगर कंट्रोल और आल्ट प्रेस करते हो और फिर जो भी फाइल हमने लेनी है अपने गूगल ड्राइव में वो उस पर क्लिक करते जाइए। फिर सिंपली उसको क्लिक करके पकड़िए और यहाँ पर गूगल ड्राइव में जाइए और यहाँ पर अपने ड्राइव में अपना जो कॉपीराइट फ्री ये फोल्डर दिखाई दे रहा है इसमें आके छोड़ दीजिए। तो यहाँ पर क्या हो जाएंगे, उतने आइटम यहाँ पर अपलोड हो जाएंगे। देखिए एक एक आइटम अपने गूगल ड्राइव में सेव हो रहा है। उसी तरीके से आपने जो भी डाउनलोड किए हुए इमेजेस है, सॉन्ग है, वो आप गूगल ड्राइव में इस तरीके से सेव कर सकते हैं। जैसे ये सेव होगा इसकी लिंक हमें कॉपी करके गूगल फॉर्म में पेस्ट करनी है। तो उसके लिए क्या करना है, देखिए अभी नाइफ ऑन अ प्लेट, ये साउंड का अगर क्लिप में कॉपी जनरेट करना चाहती हूँ तो मैं सिंपली उस पर क्लिक करूँगी। तो यहाँ पर वो प्ले हो जाएगा और उसके लिए क्या करना है, अब यहाँ पे 3 डॉट्स में जाना है। तो यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर शेयर ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो शेयर पर क्लिक करते ही आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी जहाँ पर आपने गेट लिंक ऐसे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर से क्या करना है, कॉपी लिंक ऐसे करना है। तो लिंक कॉपी हो जाएगी। अब आपका जो गूगल फॉर्म आपको प्रोवाइड किया जाएगा उसमें सिंपली वो जहाँ पर दिया गया है कि जो इमेज या साउंड या वीडियो का आपको लिंक देना है वहाँ पर, तो वहाँ पर आप वो लिंक पेस्ट कीजिए। इट मीन्स कि आपका असाइनमेंट सबमिट हो जाएगा, ये लिंक वहाँ पर सबमिट हो जाएगी। इसी तरीके से आप यहाँ से लिंक उठा के किसी को भी वाया ईमेल भेज सकते हो या वाया व्हाट्सएप या कोई भी मैसेजिंग ऐप के थ्रू आप उनको वो भेज सकते हो लिंक। और जैसे भी वो लिंक ओपन करेंगे तो आपके गूगल ड्राइव में जो आपको ये साउंड, वीडियो दिखाई दे रहा है वो उन्हें भी दिखाई दे देगा। तो इस तरीके से आपको असाइनमेंट सबमिशन करना है, आपको यहाँ से लिंक मिल जाती है। तो दैट्स इट, हमने कॉपीराइट फ्री साउंड, इमेजेस एंड वीडियो कैसे डाउनलोड करके लेते हैं और उसका लिंक कैसे जनरेट करना है इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन ली। आप ऐसे वीडियो, साउंड या इमेजेस कॉपीराइट फ्री इंस्टॉल करके लीजिए, डाउनलोड करके लीजिए और उनका यूज़ आप अपने प्रोजेक्ट के लिए कर सकते हो। जहाँ पे एट्रीब्यूशन देना ज़रूरी है वहाँ पे एट्रीब्यूशन देना ना भूलें ताकि आप लीगल कॉन्सिक्वेंसेस में ना फंसे। दैट्स इट फॉर टुडे। थैंक्स फॉर लिसनिंग।